शहर के इस आधे तमीर शुदा मेट्रो स्टेशन के अहाते में खातिन का मोटरसाइकिल चलाने की कोशिश करना मामूल का मंजर हरगज नहीं कमल इस्लामाबाद से तकरीबन डेढ़ घंटे की मुसाफत पर रहती हैं। इन्हें आम तौर पर घर से शहर आने जाने के लिए तीन बसें बदलना पड़ती हैं वो मोटरसाइकिल चलाना सीख रही हैं ताकि रोज़मर के काम आसानी और आज़ादी से निपटा सकें हम फाइव सिस्टर्स हैं हमारा भाई भी नहीं है और मेरे बाबा रिटायर्ड हैं एक प्राइवेट कंपनी से तो बहुत मुश्किल है हमारे लिए गाड़ी को अफोर्ड करना इसलिए मैंने बाइक प्रेफर की आपने लिए सरकारी अदादोशु के मुताबिक पाकिस्तान में हर साल अट्ठारह लाख मोटरसाइकिलें तैयार की जाती हैं मगर खातन मोटरसाइकिल सवारों की तादाद चंद हजार से ज्यादा नहीं पिंक राइडर्स ढाई साल ऐसी पाकिस्तान के पाँच बड़े शहरों में खातन को मोटर चलाने की तरबियत दे रहे हैं इस अरसे में तकरीबन साढ़े चार हजार खात इनसे मोटरसाइकिल चलाना सीख चुकी हैं। हमारे पास तीन चार शौकिया नहीं है एक वो है जिन्हें शदीद तरीन जरूरत है घर से यूनिवर्सिटी जाने के लिए घर से ऑफिस जाने के लिए वो चला रही है सना परवीन इन पहली खातन में से है जिन्होंने पिंक राइडर्स के जरिए कराची में मोटर चलाने की तरबियत हासिल की वो कहती हैं कि खवतीन राइडर्स की तादाद बढ़ने के बावजूद इन्हें पेश आने वाली मुश्किल कम नहीं हुई आ, हमारे माशरे में कुछ मर्द हजरात ऐसे हैं जिनको आ, जो बर्दाश्त नहीं करते कि एक औरत जो है वो ख़ुद मुख्तार है और वो खुद ये सारी चीज़ें कर रही है मेरी एक ऑब्ज़रवेशन ये भी है कि हम औरतों को सिर्फ ये नहीं देखना पड़ता कि कहाँ से गाड़ी आ रही है और कहाँ से हमें बचा के निकल लें हमें ये भी देखना पड़ता है कि कौन सी गाड़ी हमें मारने की या वो हमें तंग करने की आ, कोशिश कर रही है तो हमें दोनों चीज़ों का ख्याल रखना पड़ता है इसके बावजूद सनापुर अजम है कि अपनी खुद नी को मनफी रवैयों की नज़र नहीं होने देंगी इंसानी हकूक की कारकुन ताहरा अब्दुल्ला का कहना है कि सफरी आज़ादी एक बुनियादी इंसानी हक है जो अब भी पाकिस्तान में खुवान की बड़ी तादाद को हासिल नहीं मैं समझती हूँ कि दही इलाकों में अभी उस तरह का एक नुक़ नज़र और एक फितरत और एक रवैया अभी तक नहीं आया पूरे के पूरे पाकिस्तान में चाहे कोई भी शूबा ले लें जहाँ पर बच्चों को और नौजवान औरतों को आज़ादी हो कि वो या मोटरबाइक पे या साइकिल पर सफ़र कर सकें ख़ास तौर पर अकेली कमल भी मोटरसाइकिल चलाने के साथ साथ सड़क पर मनफी रवैयों का सामना करने के लिए खुद को तैयार कर रही हैं ख़िन के लिए तालीम और माशी खुदबुख्तारी का हसूल बड़ी हद तक इन्हें मयसर ट्रांसपोर्ट की सहूलत पर मुनहसर है कमल और सना जानती हैं कि मोटरसाइकिल चलाने वाली खुतिन की जानब माशरे का रवैया बदलने में वक्त लगेगा लेकिन इन्हें बारिश का पहला खतरा बनने में कोई एतराज नहीं